कर्नाटक के बेंगलुरु से एक हैरान कर देने वाली खबर सामने आई है। बुध की दोपहर को बेंगलुरु में एक अजीब व करीब और पुरअसरार आवाज सुनाई दी, जिसके बाद अफवाहों और कयास आराइयों का बाजार गर्म हुआ, जबकि ओहदेदार हैरान नजर आए। बेंगलुरु में दोपहर को लोगों ने एक जोरदार आवाज सुनी। In Bangalore, around 120 and many more have been reported this massive explosion sound. Some explosion. लोगों का कहना है कि ये ऐसी आवाज थी जैसे कोई जोरदार जलजला आया हो या फिर झटका लगा हो। लोगों के मुताबिक करीब 5 से 15 सेकंड तक ये आवाजें सुनाई देती रहीं। कर्नाटक स्टेट डिजास्टर मॉनिटरिंग सेंटर की जानिब से बयान दिया गया है कि ये किसी तरह के जलजले की आवाज नहीं है। जमीन में किसी भी तरह का वाइब्रेशन नहीं देखा गया है, लेकिन जो आवाज थी वो बिल्कुल अलग ही थी। बेंगलुरु पुलिस कमिश्नर भास्कर राव का कहना है कि किसी को पता नहीं चल पा रहा है कि ये आवाज आई कहां से, लेकिन किसी भी तरह का नुकसान दर्ज नहीं किया गया। इस आवाज को करीब 21 किलोमीटर तक सुना गया। सोशल मीडिया में इस पुरअसरार आवाज को लेकर मीम बनने शुरू हो गए हैं और ज्यादातर लोग इस आवाज को एलियन से जोड़कर देख रहे हैं।